सबका जमसे के प्रिय साथियों, आइए हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे। लिखा है दूसरा पतरस 1:17 और 18 देखेंगे। लिखा है, क्योंकि जब उसने परमेश्वर से आदर और महिमा पाई, उस प्रतापमय महिमा में से यह वाणी आई कि यह मेरा प्रिय पुत्र है, जिससे मैं प्रसन्न हूँ। तब हम उसके साथ पवित्र पहाड़ पर थे और स्वर्ग से यह वाणी आते सुनी। आमीन। परमेश्वर के वचन बढ़े जाने और सुने जाने पर परमेश्वर सबको बतासी प्रदान करे। प्रिय साथियों, परमेश्वर का वचन हमें बताता है कि यीशु 6 दिन के पश्चात पतरस, याकूब और उसके भाई यूहन्ना को अपने साथ लेकर एकांत ऊंचे पर्वत पर गया और उनके सामने उसका रूपांतर हुआ। वह बोल ही रहा था कि देखो, एक उज्जवल बादल ने उसे छा लिया है और बादल में से यह वाणी हुई कि यह मेरा प्रिय पुत्र है, जिससे मैं अत्यंत प्रसन्न हूँ, इसकी सुनो। ये प्रियो परमेश्वर का वचन मत्ती 17:1 से 5 तक है। और वह कौन सी बात थी जो उन्होंने सुननी थी, लेकिन प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों को बताना चाह रहा था कि वह ऊंचे पर चढ़ाया जाए, यानी क्रूस की मृत्यु से मरेगा। लेकिन प्रियो, चेलों को यह बात समझ में नहीं आई। तब परमेश्वर ने उनसे कहा, इसकी सुनो। और इसी बात को मूसा भविष्यवक्ता ने पहले से ही बता दिया था, जो बाइबल में लिखा है व्यवस्था विवरण 18:15 में कि तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे लिए तेरे ही जाति भाइयों में से मेरे समान एक नबी खड़ा करेगा, तुम लोग उसकी सुनना। ये प्रियो, ये पहले बात जो है मूसा को बता दिया गया था, लेकिन लोगों ने प्रियो यीशु मसीह की बात को नहीं समझा। ऐसे ही प्रियो, सामुएल ने परमेश्वर की आवाज़ को सुना और परमेश्वर ने उसे नबी नियुक्त किया। उसके लिए पवित्र शास्त्र में लिखा है 1 सामुएल 3:10 में कि तब यहोवा आ खड़ा हुआ और उसने पहले के समान पुकारा, सामुएल सामुएल। तब सामुएल ने कहा, कह, क्योंकि तेरा दास सुन रहा है। प्रियो, परमेश्वर ने उसे एली और उसके बेटों के बारे में भी सुनाया कि आज परमेश्वर हम सबको अपने पुत्र के द्वारा सुन रहा है, जो इस प्रकार है। प्रकाशित वाक्य 3:20 में कि देख, मैं द्वार पर खड़ा खटखटाता हूँ, यदि कोई मेरी आवाज़ सुनकर द्वार खोले तो मैं उसके साथ भोजन करूँगा और वह मेरे साथ। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह हमारे जीवन के अंदर आना चाहता है और हमें ऐसा नया जीवन देना चाहता है
जो अनंत काल का कहलाता है, अनंत काल कहलाता है। इसलिए उसका वचन हमें चेतावनी देता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मनों को कठोर न करो। जिस दिन हम उसकी आवाज़ को सुनते हैं प्रियो, हमें उसी दिन अपना पापी जीवन यीशु मसीह को सौंप देना चाहिए। हम परमेश्वर की आवाज़ को सुनते हैं लेकिन उसकी आवाज़ को हम अनसुनी कर देते हैं। इसलिए वही दिन का उद्धार होता है, क्योंकि लिखा है 2 कुरिन्थियों 6:2 में कि देखो अभी ग्रहण किए जाने का समय है, अभी ग्रहण किए जाने का समय है, देखो अभी वह उद्धार का दिन है। प्रियो, वो दिन जिस दिन प्रभु हमें बुलाता है और उस के हम आवाज़ को सुनते नहीं हैं। परमेश्वर प्रियो हमें वो सिखाना चाहता है, हमें जीवन के बारे में नया जीवन देना चाहता है और उसकी आवाज़ को हम सुनते नहीं हैं। प्रियो, ये वचन जो पतरस कहता है और सिखाता है कि हम परमेश्वर की सुने। जो प्रियो परमेश्वर की आवाज़ को सुनता है उसको यीशु मसीह अनंत जीवन देगा। उसका वो दिन जो होगा वो पापी जीवन यीशु मसीह को उसी दिन सौंप दे और उसी दिन आपका उद्धार हो जाएगा। यानी यीशु मसीह हमारे सारे पाप, सारे गुनाह प्रियो यीशु मसीह अपने ऊपर वो ले लेगा। आमीन। वचन के द्वारा प्रियो बहुत परमेश्वर बहुत आशीष प्रदान करे। आइए हम थोड़ा सा प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद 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 हे स्वर्ग और पृथ्वी को बनाने वाला परमेश्वर, बड़े नम्रता और दीनता के साथ प्रभु तेरे महान हम चरणों में आते हैं। खुदा, हम जानते हैं प्रभु तू प्रभु का प्रभु, राजाओं के राजा, आज अनंत काल का परमेश्वर है, जो हम सब मनुष्यों को अपने स्वरूप में बनाया, अपनी महिमा के लिए बनाया पिता। लेकिन हम भूल गए, भटक गए। खुदा, आप हमें नया जीवन देना चाहते हैं पिता। हम आपकी आवाज़ को नहीं सुनते हैं। हाँ प्रभु, इसलिए प्रभु जितने भाई बहन तेरे वचन को सुने पिता परमेश्वर, हर एक लोग प्रभु तेरी आवाज़ को सुनने पाएँ, हर एक लोग प्रभु तेरे वचन को जानने पाएँ पिता परमेश्वर, कि तू ही उद्धार करता परमेश्वर है। तू ही हमारे पापों को अपने क्रूस पर उठा करके हमें नया जीवन दिया और मृत्यु को तू सह लिया, अनंत जीवन दिया पिता परमेश्वर। तो हे पिता परमेश्वर, हम चाहते हैं हर एक लोग प्रभु जी तेरे स्वर्ग राज के वारिस होने पाए। धन्यवाद प्रभु, हमारी प्रार्थना को सुनने के लिए कोटि कोटि धन्यवाद प्रभु जी। हे पिता परमेश्वर, हम चाहते हैं हर एक भाई बहन प्रभु जी तेरे स्वर्ग राज के वारिस होने पाएँ। हर एक को प्रभु जी तू लेपालक का जीवन दिया है पिता परमेश्वर। हर एक को लोग वारिस बना पिता परमेश्वर। हर एक लोगों के जीवन में तेरी ज्योति, तेरी सामर्थ आने पाए। हर एक लोगों में तेरी सामर्थ के द्वारा प्रभु जी कार्य होने पाए पिता परमेश्वर। हम जानते हैं प्रभु जी तू ही हमारा एक सच्चा परमेश्वर है, जो तूने प्रतिज्ञा किया कि मैं तुझे कभी छोड़ूंगा न त्यागूंगा, बल्कि संग संग रहूँगा। तू साथ साथ रहने का तू वादा किया है पिता परमेश्वर। इसलिए प्रभु जी हर एक के आत्मा, शरीर, प्राण तेरे हाथों में सौंपते हैं। हर एक के जीवन को काटे छाटे फलवंती करें, ताकि हर एक के जीवन से तेरी स्तुति, तेरी बड़ाई, तेरी प्रशंसा होने पाए। हाँ प्रभु, हम जानते हैं प्रभु जी हमारे ही पापों के लिए यीशु मसीह तो क्रूस पर चढ़ाया गया और तीसरे दिन जी उठा। तो जीवित परमेश्वर है प्रभु जी। इसलिए प्रभु जी आदर, महिमा, गौरव जला सिर्फ आपको देते हैं। आज की विनती प्रार्थना तेरे हाथों में दुआ यीशु के नाम समांग सुंदर खोल कर आमीन।